तो अगर तुम लोग 100 MB में एक अच्छी कार रेसिंग गेम खेलना चाहते हो और अगर तुम लोगों का एंड्रॉइड फोन में रैम भी इतनी अच्छी नहीं, तो मैं तुम्हें सजेस्ट करूंगा एक्सट्रीम कार ड्राइविंग सिमुलेटर जाके डाउनलोड कर लो। ये तुम्हें प्ले स्टोर पर फ्री अवेलेबल मिल जाएगी और इस गेम के तुम लोग ग्राफिक देख सकते हो यार। 100 MB में इसके जो ग्राफिक्स है ना यार, वो बड़ी बड़ी गेम नहीं देती। तो हाँ, अगर तुम लोगों के पास 2 या 1 GB रैम वाला एंड्रॉइड फोन भी है ना, तुम लोग इस गेम को जाके खेल सकते हो। और हाँ, इस गेम में तुम्हें मिशन वगैरह भी मिल जाएंगे, तो तुम लोग मिशन वगैरह खेल के कॉइन्स वगैरह जनरेट कर सकते हो। और यहाँ पर तुम्हें एक पूरे कार रेसिंग गेम का एक्सपीरियंस मिलेगा, वो भी 100 MB में, और उसकी ग्राफिक्स भी बहुत अच्छे हैं। तो वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ।